तो गाइज़ ये देखो, ये है रीड्स की रैक, स्टीयरिंग रैक। तो इसका मैं आपको प्ले बताने वाला हूँ कि स्टीयरिंग रैक जब ख़राब हो जाती है तो गाड़ी में यानी नॉइस आता है, खटखट खटखट खटखट। और किस तरीके का प्ले रहता है, देखो ये प्ले है इसके अंदर में। इतना खतरनाक प्ले है, बहुत नॉर्मल सा प्ले रहता है लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। तो इस तरीके का प्ले रहता है इसके अंदर में। उधर से हिला रहा हूँ तो इधर से हिल रहा है, देखो। तो इस तरीके का प्ले अगर आपकी गाड़ी में है स्टीयरिंग रैक में, तो स्टीयरिंग रैक आपकी ख़त्म है। और भी चीज़ों को नुकसान दे सकते हैं, जैसे कि ये इलेक्ट्रॉनिक रैक है। तो इलेक्ट्रॉनिक रैक की वजह से क्या होगा कि आपका जो इलेक्ट्रॉनिक मोटर है उसमें भी तकलीफ आ सकती है। जैसे इसके रैक में तकलीफ आई है, क्यों? क्योंकि इसकी रैक में इसी वजह से तकलीफ आई है कि प्ले रहने की वजह से, और रैक भी स्टीयरिंग जो है काम नहीं कर रहा बराबर। तो इस तरीके के प्रॉब्लम्स आते हैं स्टीयरिंग रैक ख़राब होने की वजह से।